हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज का हमारा कंपटीशन है मसाला डोसा ईटिंग चैलेंज। तो गाइस छह मसाला डोसा इनके पास रहेगा और 6 मसाला डोसा मेरे पास रहेगा। तो चलिए आज का कंपटीशन स्टार्ट करते हैं। चलिए, रेडी हो ना रमेश? रेडी है। हाँ तो चलिए। तो चलिए गाइस, आज का कंपटीशन स्टार्ट करते हैं। 3, 2, 1 स्टार्ट।
गाइस मैं यहीं पे अपना कंपटीशन स्टॉप करता हूँ, क्योंकि ये बहुत खट्टा है और इसकी चटनी भी बेकार दिख रही है। इस शॉप से भी लिया, बहुत ही खट्टा है। हेलो गाइस, आज का विनर तो रमेश जी हुए और मैं हार चुका हूँ वापस, जैसे हारता हूँ। मुझे लगता है हारने की मुझे आदत हो चुकी है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और कमेंट बोलना चाहते हैं ना, अरे कमेंट करना मत भूलिए। तो मिलते हैं हम आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।